जिन्हें बार बार कफिंग की शिकायत रहती है, उन लोगों को जैगरी पाउडर या तो गुड़ का सेवन रोज करना है। किस तरह से करना है? थोड़ा सा, एक टुकड़ा गुड़ रोज सुबह 1 गिलास गर्म गुनगुने पानी के साथ आपको पीना है। गुड़ एक बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट है, आपके शरीर में से आम विष यानी कि टॉक्सिन्स को बाहर निकाल के शरीर को साफ करेगा और आपकी कफिंग को बिल्कुल ठीक करेगा। तो फ्रेंड्स, ये प्रयोग 7 से 15 दिन तक अगर कफिंग रहती है तो रोज सुबह गर्म गुनगुने पानी के साथ जरूर से करें।